दोस्तों, आज मैं जैसे ही पालतू घोड़े के साथ खेत में रोटावेटर चलाने लगता हूँ, तभी मेरा पालतू घोड़ा बीच में ही रुक जाता है। तभी मैं फोन करके टोचन किंग को बुलाता हूँ। तभी टोचन किंग टोचन करके पालतू घोड़े को दम लगा के निकाल देता है। तभी वो कहता है कि तुम मेरे टायर को अपने पालतू घोड़े में लगाओगे, तो मैं है कह देता। वो टोचन किंग वाला न्यू मॉन्स्टर टायर लगा लेता है और मैं टोचन किंग के टायर लगा लेता हूँ। फिर मैं जैसे ही इससे खेती करने लगता हूँ तो पालतू घोड़े एकदम मजे से चलने लगता है। दोस्तों, आपको भी मेरे जैसे न्यू अपडेट सबसे पहले फ्री लेने हैं तो पहले मेरी इस रील को अपने 5 दोस्तों को शेयर करके फिर मेरी इसकी बायो में इस लिंक पर क्लिक करोगे तो गेम अपडेट हो जाएगा।